तो हेलो दोस्तों, क्या आपका भी वीडियोज़ पे व्यू नहीं आ रहा है? क्या आपका भी वीडियो डाल रहा है कि आप भी थक गए और आपके भी वीडियो जो है ना वायरल नहीं हो रहा है? तो चलिए मैं बताता हूँ कि आप अपने वीडियोज़ को कैसे वायरल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे अपने डिस्क्रिप्शन साइड में आपका चैनल को लॉगिन करना होता है। तो चलो यहाँ से फटाफट से लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद आपको कॉर्नर पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ढेर सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पहला ऑप्शन दिखता है, यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है YT स्टूडियो का। तो सिंपली अपने YT स्टूडियो वाले कॉर्नर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले एक सेटिंग का कॉर्नर दिखेगा, सिंपली यहाँ पे क्लिक करोगे। जैसे कि यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है टैग लगाने का। जी हाँ गाइस, ये जो टैग होता है ना आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट करता है आपके वीडियोज़ को व्यूज़ लाने में या व्यूज़ बढ़ाने में। तो आप अपने चैनल से रिलेटेड और अपने टॉपिक से रिलेटेड यहाँ पे हैशटैग लगा सकते हैं, टैग लगा सकते हैं, जिससे आपके भी चैनल पे व्यूज़ आना शुरू हो जाएगा। तो ये होता है कुछ यूनिक तरीका व्यूज़ लाने का। अगर आपको भी पता नहीं था तो